तो दिन था वेडनेसडे का और मन किया एक अच्छी सी बिरयानी खाने की। तो इसी बिरयानी की तलाश में हम लोग निकल पड़े एंड इसी तलाश में एट द एंड हम जाके पहुँचे ईचक ताना रेस्टोरेंट में। हम अंदर गए और हमने ऑर्डर किया चिकन दम बिरयानी एंड आई वुड से प्राइस के हिसाब से द क्वांटिटी वाज रियली ग्रेट। सो था क्या और टूट पड़े हम बिरयानी के ऊपर। पहले चम्मच से खाना शुरू किया, फिर बोला हटा यार हाथ से खाते हैं। चावल का क्वांटिटी डिसेंट था, चावल का क्वालिटी डिसेंट था, बट चिकन ही बहुत ज़्यादा मस्त था। सो आई वुड रिकमेंड यू कि आप यहाँ पर आओ और बिरयानी ट्राई करके जाओ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।